तो चलिए दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं खांसी के लिए एक होम्योपैथिक सिरप के बारे में, जिसका नाम स्टोडल सिरप है। साधारण ठंड, श्वास नली की सूजन, कुकुर खांसी, दमा आदि में होने वाली खांसी तथा नासिका ग्रंथि में शोथ या घाव से होने वाली खांसी अथवा धूम्रपान से होने वाली खांसी तथा लगातार खांसी के दौरे आदि में यह सिरप बहुत लाभदायक है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।